हेलो गाइस, वेलकम बैक। आज मैं जा रहा हूँ अपने लिए गेमिंग पीसी लेने के लिए। तो मैं निकल गया घर से लेमिंगटन रोड, जो कि एक मार्केट है जहाँ पे आपको गेमिंग पीसी मिल जाती है। तो मेरे साथ अंकित आया हुआ था। अंकित और मैं हम लोग ने इस मैक्स आईटी वर्ल्ड से अपना एक्सेसरीज ले लिया। तो ये सारे एक्सेसरीज़ हैं जो कि मुझे ठीक लगे, और इन्होंने मुझे इंस्टॉलेशन भी करके दे दिया। और इंस्टॉलेशन होने के बाद हम घर आ गए और ये है सेटअप। तो देखिए कैसा लगा आपको मेरा पीसी, कमेंट में ज़रूर बताइए। थैंक यू।